महोबा से हम खबर आपको बताते हैं, राष्ट्रीय पक्षी मोर के 15 शव मृत हालत में मिले हैं। साथ ही शिकारियों द्वारा जहर देकर हत्या की आशंका जताई जा रही है। 30 और मोर जंगल में बताए जा रहे मृत और खरीरा थाना क्षेत्र के जरूरी गांव का मामला बताया जा रहा है। तो आपको बता दें कि 15 यहां पर मोरों के शव बरामद हुए हैं। शिकारियों द्वारा जहर देकर हत्या की आशंका जताई जा रही है। माना यह जा रहा है कि यहां पर जो शिकारियों ने वो मोरों को जहर दिया, जिसके चलते मोरों की मौत हुई है। राष्ट्रीय पक्षी मोर के 15 शव यहां पर मिले हैं और उसके साथ ही राष्ट्रीय पक्षी का दुश्मन कौन है, ये एक अहम सवाल है। और इसी बारे में आगे की जानकारी देने के लिए हमारे संवाददाता अनु शर्मा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अनु, इस बाबत क्या कुछ जानकारी है आपके पास? कौन लोग हैं इसके पीछे? बिल्कुल जी, ये बता दूं कि ये थाना खैरा क्षेत्र के ग्राम जरौली का ये मामला है, जहां पर पिछले 15 दिनों से कुछ शिकारी जो है जंगल है वहां पे रुके हुए हैं और वहां पे जो जीव जंतु हैं और जो गाय है और इसके अलावा जो है उनको मारकर इनकी तस्करी का काम कर रहे हैं। उसी क्रम में जब सुबह जब ग्रामीण जंगल में पहुंचे तो उनको एक एक करके कई मोरों के शव जो है मिले। उसके बाद ये जो पूरे ग्रामीण है एक साथ इकट्ठा हुए। उसके बाद ये पता लगाने की पूरी पुलिस भी कोशिश कर रही है कि ये कहाँ गए जो शिकारी है, ये उन मोरों को मार के क्या करेंगे और इसके अलावा भी वो कई जो जीव जंतु हैं उनको मारकर ये कहाँ जो इनको बेच रहे हैं। बिल्कुल, तो पुलिस इस पूरे मामले की तहकीकात में जुटी हुई है। शुक्रिया अनु शर्मा सारी जानकारी के लिए।